Welcome to English Guru Classes. Please click the red subscribe button and press the bell icon to receive all latest updates and notifications. Hello and good morning, students. Today we are going to read lesson 8, Fire, Friend and Foe from Honeycomb. In this lesson, we will learn about the first greatest invention made by early man in the human history, that is fire. Students, as we know, the invention of fire has made our life comfortable. It is difficult to imagine our lives without fire. And it is also known fact that fire is both useful and dangerous. In another words, fire is a good servant but a bad master. It means fire is useful as long as it is under control, but if it gets out of control, it can be very dangerous. My dear children, to know more about the usefulness and destructive nature of fire, what fire is, how it was discovered, and how we can keep fire under control and make good use of it in everyday life, let's start with the lesson. Fire, friend and foe. Here foe means enemy, E-N-E-M-Y, in Hindi, Shatru. Early man didn't know what fire was, but he must have seen the damage it could cause. Damage, you know, destruction, nuksan, D-E-S-T-R-U-C-T-I-O-N. Early man didn't know, jo aadi mano the, wo nahi jante the, ki what fire was, ki fire, aag, kya hoti hai. But he must have seen the damage, lekin usne यह अवश्य देखा होगा, but he must have seen the damage it could cause, परंतु उसने यह अवश्य देखा होगा कि इससे क्या नुकसान हो सकता है. He must have watched lightning and volcanoes. Volcano means a mountain from which hot melted rock, gas, steam and ash from inside the earth sometimes burst. In Hindi we call it Jwalamukhi. He must have watched lightning and volcanoes long before he began to use fire himself. Fire ka upyog, aag ka upyog karne se pehle, us early man ne megh, lightning, bijli and volcanoes, Jwalamukhi ko avashya dekha hoga. He must have watched lightning and volcanoes long before he began to use fire himself. Isse pehle ki usne fire ka prayog swayam karna sikha, us early man ne बिजली और मेघ और ज्वालामुखी को अवश्य देखा होगा. He must have watched lightning. उसने lightning को, volcanoes को, ज्वालामुखी को, बिजली को, ज्वालामुखी को, इसके पहले कि उसने आग का प्रयोग करना सीखा, अवश्य देखा होगा. आग का उपयोग करने से पहले उस early man ने बिजली और ज्वालामुखी को अवश्य देखा होगा. Fire was powerful and dangerous. Fire, आग, powerful, शक्तिशाली और dangerous होती थी, खतरनाक होती थी. And he was frightened. Frightened, you know, afraid. A-F-R-A-I-D, भयभीत. Fire was powerful and dangerous and he was frightened. Aag shaktishali aur khatarnak hoti thi aur is karan early man dara hua hota tha, bhaybhit hota tha. Fire may have puzzled early man, puzzled, you know, perplexed, uljhan mein, P-E-R-P-L-E-X-E-D, perplexed. Fire may have puzzled early man. आग ने आदि मानव को तो उलझन में डाल दिया होगा, but we now know that
फायर इज द रिजल्ट ऑफ केमिकल रिएक्शन। पर आज हम जानते हैं कि आग एक रासायनिक प्रतिक्रिया है। फायर इज द रिजल्ट ऑफ केमिकल रिएक्शन। इंटरेक्शन ऑफ टू और मोर केमिकल टू प्रोड्यूस अ न्यू सब्सटेंस इज कॉल्ड केमिकल रिएक्शन। सो नाउ वी नो दैट फायर इज द रिजल्ट ऑफ केमिकल रिएक्शन, यानी आग एक रासायनिक प्रतिक्रिया का परिणाम है। फायर इज द रिजल्ट ऑफ केमिकल रिएक्शन। कैसे रासायनिक क्रिया होती है? व्हेन द ऑक्सीजन इन द एयर, जब एयर में, वायु में ऑक्सीजन कंबाइंस विथ कार्बन, कार्बन के साथ एंड हाइड्रोजन के साथ कंबाइंड होती है, जब वायु में उपस्थित ऑक्सीजन इन अ फ्यूल किसी ईंधन में मौजूद कार्बन और हाइड्रोजन से कंबाइन होती है, जुड़ जाती है। व्हेन द ऑक्सीजन इन द एयर कंबाइंस विथ कार्बन एंड हाइड्रोजन इन अ फ्यूल, जब वायु में उपस्थित ऑक्सीजन किसी ईंधन में फ्यूल में मौजूद कार्बन और हाइड्रोजन से जुड़ जाती है, तो एक रासायनिक प्रक्रिया शुरू हो जाती है। व्हेन द ऑक्सीजन इन द एयर कंबाइंस विथ कार्बन एंड हाइड्रोजन इन अ फ्यूल, जब वायु में उपस्थित ऑक्सीजन किसी ईंधन में फ्यूल में मौजूद कार्बन और हाइड्रोजन से जुड़ जाती है, अ केमिकल रिएक्शन टेक्स प्लेस, तो एक रासायनिक प्रक्रिया शुरू हो जाती है। इनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट, और इस प्रक्रिया में, इन दिस प्रोसेस एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट एंड लाइट इज रिलीज्ड इन दिस प्रोसेस। इस प्रक्रिया में एनर्जी, ताप और एंड लाइट और प्रकाश के रूप में, एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट एंड लाइट इज रिलीज्ड दैट मीन्स गिवन आउट। रिलीज्ड मीन्स गिवन आउट, निकलना, गिवन आउट। एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट एंड लाइट इज रिलीज्ड इन दिस प्रोसेस। इस प्रक्रिया में ताप और प्रकाश के रूप में ऊर्जा बाहर निकलती है। एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट एंड लाइट इज रिलीज्ड इन दिस प्रोसेस। दिस इज व्हाट वी कॉल फायर, इसी को हम आग कहते हैं। ऑलराइट स्टूडेंट्स, नाउ कैन यू टेल मी व्हाट इज फायर? ओके, योर आंसर विल बी फायर इज द रिजल्ट ऑफ केमिकल रिएक्शन। आग एक रासायनिक प्रक्रिया है। व्हेन द ऑक्सीजन इन द एयर कंबाइंस विथ कार्बन एंड हाइड्रोजन इन अ फ्यूल, जब वायु में उपस्थित ऑक्सीजन किसी ईंधन में मौजूद कार्बन और हाइड्रोजन से जुड़ जाती है, अ केमिकल रिएक्शन टेक्स प्लेस, तो एक रासायनिक प्रक्रिया घटित होती है, शुरू होती है। एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट एंड लाइट इज रिलीज्ड इन दिस प्रोसेस, और इस प्रक्रिया में ताप और प्रकाश के रूप में ऊर्जा बाहर निकलती है। दिस इज व्हाट वी कॉल फायर, इसी को हम आग कहते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ, थ्री थिंग्स आर नीडेड टू मेक फायर, फ्यूल, ऑक्सीजन एंड हीट। आग को प्रज्वलित करने के लिए, जलाने के लिए तीन चीजें आवश्यक हैं। थ्री थिंग्स आर नीडेड, तीन चीजों की जरूरत होती है टू मेक फायर। उसमें तीन चीजें हैं, फ्यूल मीन्स मटेरियल फॉर बर्निंग, ईंधन, ऑक्सीजन एंड हीट। ईंधन, ऑक्सीजन और हीट यानी ताप, ये तीन चीजें आग को प्रज्वलित करने के लिए जरूरी हैं, आवश्यक हैं। वुड लकड़ी, कोल कोयला, कुकिंग गैस
रसोई की गैस एंड पेट्रोल और पेट्रोल आर सम एग्जाम्पल्स ऑफ फ्यूल, ईंधन के कुछ एग्जाम्पल्स हैं, उदाहरण है। व्हाट आर द सम एग्जाम्पल्स ऑफ फ्यूल? वुड, कोल, कुकिंग गैस एंड पेट्रोल आर सम एग्जाम्पल्स ऑफ फ्यूल, राइट। ऑक्सीजन कम्स फ्रॉम द एयर, ऑक्सीजन कहाँ से मिलती है? वायु से मिलती है। ऑक्सीजन कम्स फ्रॉम द एयर, दैट इज वाई, इसी कारण, व्हेन यू ब्लो ऑन स्मोल्डरिंग पेपर, स्मोल्डरिंग मीन्स बर्निंग स्लोली विदाउट फ्लेम, मंद मंद जलना। व्हेन यू ब्लो ऑन स्मोल्डरिंग पेपर, जब आप किसी स्मोल्डरिंग पेपर को, किसी जलते कागज को फूंक मारते हैं, ब्लो करते हैं, इट ऑफन बर्स्ट इनटू फ्लेम, तो उससे लपट उठने लगती है, अर्थात उसकी जलने की प्रक्रिया तेज हो जाती है। इट ऑफन बर्स्ट इनटू फ्लेम, बर्स्ट मीन्स एक्सप्लोड्स, ई एक्स पी एल ओ डी ई एस, ऑलराइट। द थर्ड थिंग नीडेड टू मेक फायर इज हीट, और आग जलाने के लिए तीसरी जरूरी चीज है वो क्या है? हीट यानी ताप। फ्यूल एंड ऑक्सीजन डू नॉट मेक फायर बाय देमसेल्व्स, फ्यूल ईंधन एंड ऑक्सीजन और ऑक्सीजन स्वयं आग का रूप नहीं ले सकते। फ्यूल एंड ऑक्सीजन डू नॉट मेक फायर बाय देमसेल्व्स और एल्स अ न्यूज़पेपर और अ स्टिक लाइंग इन द ओपन वुड कैच फायर ऑन इट्स ओन। ईंधन, फ्यूल और ऑक्सीजन स्वयं आग का रूप नहीं ले सकते। फ्यूल एंड ऑक्सीजन डू नॉट मेक फायर बाय देमसेल्व्स और एल्स अ न्यूज़पेपर और स्टिक लाइंग इन द ओपन वुड कैच फायर ऑन इट्स ओन। अगर ऐसा हो सकता है तो जो न्यूज़पेपर है या स्टिक, सूखी लकड़ी, लाइंग इन द ओपन, जो ओपन में खुले में पड़ी है, वुड कैच फायर ऑन इट्स ओन, उसमें अपने आप आग लग जाती। टू बर्न अ पीस ऑफ पेपर और वुड, किसी पीस ऑफ पेपर, कागज अथवा लकड़ी को जलाने के लिए, वुड को, लकड़ी को जलाने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत होती है? वी हीट इट बिफोर इट कैचेस फायर, हम उसे हीट करते हैं, यानी उसके लिए ताप की ज़रूरत होती है, हीट की ज़रूरत होती है इसके पहले कि वो आग पकड़े, उसको हम लोग क्या करते हैं, पहले हीट करते हैं। वी हीट इट बिफोर इट कैचेस फायर। वी जनरली डू इट विथ अ लाइटेड मैच, और ये सब हम जनरली सामान्य रूप से माचिस की तीली को जलाकर वह ताप पैदा करते हैं, उस पर्टिकुलर थिंग में, वस्तु में हम हीट पैदा करते हैं, किसके माध्यम से? माचिस की तीली को जलाकर। एवरी फ्यूल हैज़ अ पर्टिकुलर टेम्परेचर, और हर ईंधन का एक पर्टिकुलर टेम्परेचर होता है, विशिष्ट तापमान होता है, एट विच इट बिगिन्स टू बर्न, जिस पर्टिकुलर टेम्परेचर पर वह ईंधन जलने लगता है। दिस टेम्परेचर इज कॉल्ड द फ्लैश पॉइंट, हियर फ्लैश पॉइंट मीन्स अ पॉइंट एट विच फ्लेम्स अपीयर, यानी ज्वलन बिंदु। दिस टेम्परेचर इज कॉल्ड द फ्लैश पॉइंट और किंडलिंग टेम्परेचर ऑफ द फ्यूल, किंडलिंग टेम्परेचर यू नो, बर्निंग पॉइंट ऑफ टेम्परेचर यानी ताप। इसे ईंधन का ज्वलन बिंदु अथवा ज्वलनशील ताप कहते हैं। दिस टेम्परेचर इज कॉल्ड द फ्लैश पॉइंट और किंडलिंग टेम्परेचर ऑफ द फ्यूल। नेक्स्ट पैराग्राफ, इट इज समटाइम्स सेड दैट फायर इज अ गुड सर्वेंट बट अ बैड मास्टर।
कभी कभी ये कहा जाता है कि फायर आग सेवक के रूप में तो अच्छी होती है बट लेकिन स्वामी के रूप में बुरी होती है. इट इज़ समटाइम्स सेड दैट फायर इज अ गुड सर्वेंट बट अ बैड मास्टर. इट ओनली मीन्स दैट फायर इज वेरी यूजफुल एज लॉन्ग एज इट इज केप्ट अंडर कंट्रोल. और इसका तात्पर्य है इट मीन्स कि जब तक आग नियंत्रण में रहती है यह बहुत उपयोगी होती है. इट ओनली मीन्स दैट फायर इज वेरी यूजफुल एज लॉन्ग एज इट इज केप्ट अंडर कंट्रोल. फॉर इंस्टेंस, उदाहरण के लिए, इंस्टेंस मीन्स एग्जाम्पल. फॉर एग्जाम्पल, वी यूज इट टू कुक आवर फूड. उदाहरण स्वरूप, हम फायर का यूज इस्तेमाल भोजन पकाने में, वार्म आवर होम्स इन विंटर, जाड़े में, शीत ऋतु में अपने घरों को गर्म करने, एंड टू जनरेट मीन्स प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी तथा बिजली पैदा करने हेतु करते हैं. बट ऑन द अदर हैंड, दूसरी ओर, इफ फायर गेट्स आउट ऑफ कंट्रोल, यदि फायर आग कंट्रोल से बाहर हो जाती है, काबू से बाहर हो जाती है, इट कैन बी वेरी डेंजरस. तो वह बहुत डेंजरस हो सकती है, खतरनाक हो सकती है. ईच ईयर, हर वर्ष, थाउजेंड्स ऑफ होम्स एंड शॉप्स आर डैमेज्ड बाय फायर. ईच ईयर थाउजेंड्स ऑफ होम्स, हर वर्ष हजारों घर एंड शॉप्स और शॉप्स दुकानें आर डैमेज्ड बाय फायर. आग से जल जाती हैं, डैमेज्ड हो जाती हैं, डिस्ट्रॉयड हो जाती हैं, नष्ट हो जाती हैं. वास्ट एरियाज ऑफ फॉरेस्ट, वास्ट मीन्स लार्ज, वास्ट एरियाज ऑफ फॉरेस्ट आर आल्सो डिस्ट्रॉयड. वनों के विशाल क्षेत्र भी नष्ट हो जाते हैं. एंड हंड्रेड्स ऑफ पीपल आर किल्ड और इंजर्ड, तथा सैकड़ों व्यक्ति चोट खा जाते हैं अथवा मर जाते हैं. हंड्रेड्स ऑफ पीपल आर किल्ड और इंजर्ड. नेक्स्ट पैराग्राफ, जस्ट एज थ्री थिंग्स आर नीडेड टू स्टार्ट अ फायर. जिस प्रकार से आग जलाने के लिए टू स्टार्ट अ फायर थ्री थिंग्स आर नीडेड, तीन चीजों की जरूरत होती है. देर आर थ्री मेन वेज इन विच अ फायर कैन बी पुट आउट. पुट आउट मीन्स एक्सटिंग्विश, यानी बुझाना. जस्ट एज थ्री थिंग्स आर नीडेड टू स्टार्ट अ फायर, जिस प्रकार से आग जलाने के लिए तीन चीजों की जरूरत होती है. देर आर थ्री मेन वेज इन विच अ फायर कैन बी पुट आउट. तो उसी प्रकार से तीन तरीकों की जरूरत होती है आग को बुझाने के लिए. इन ईच वन ऑफ द थ्री थिंग्स नीडेड फॉर बर्निंग इज टेकन अवे. और प्रत्येक तरीकों में, उपाय में, ज्वलनशील तीन चीजों में से एक को हटा लिया जाता है. फॉर एग्जाम्पल, वी कैन टेक अवे द फ्यूल. उदाहरण के लिए, हम फ्यूल को, ईंधन को ही उस स्थान से हटा दें. इफ द फायर हैज नो फ्यूल टू फीड ऑन, यदि आग को जलने के लिए ईंधन नहीं मिलेगा, नो बर्निंग कैन टेक प्लेस, तो आग लगेगी ही नहीं. वी ऑफन लेट अ फायर डाई आउट सिंपली बाय नॉट एडिंग मोर फ्यूल टू इट. हम आग में ईंधन न डालकर ही इसे बुझाते हैं. नेक्स्ट पैराग्राफ, द सेकेंड वे ऑफ पुटिंग आउट अ फायर इज, जो आग बुझाने का दूसरा उपाय है, तरीका है, वो ये है टू प्रिवेंट ऑक्सीजन फ्रॉम रीचिंग इट. प्रिवेंट मीन्स स्टॉप और चेक CHEC के, रोकना. द सेकेंड वे ऑफ पुटिंग आउट
अ फायर, पुट आउट एक्सटिंग्विश बुझाना। दूसरा जो तरीका है आग को बुझाने का वो ये है कि टू प्रिवेंट ऑक्सीजन फ्रॉम रीचिंग इट, कि उस ईंधन तक ऑक्सीजन का प्रवाह रोक दिया जाए। नो सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन मीन्स नो फायर, ऑक्सीजन न मिलने का अर्थ है आग बुझ जाना। स्मॉल फायर्स कैन बी पुट आउट और स्मोदर्ड, जो छोटी मोटी आग होती है वो स्मोदर्ड, स्मोदर्ड मीन्स पुट आउट बुझा देना, अनदर मीनिंग सफोकेटेड, SUFFOCATED, सफोकेटेड। स्मॉल फायर्स कैन बी पुट आउट और स्मोदर्ड विथ अ डैम्प ब्लैंकेट और अ सैक। छोटी मोटी आग हम डैम्प ब्लैंकेट से, डैम्प यू नो वेट, WET वेट भीगा हुआ, ब्लैंकेट यानी भीगा कंबल, और अ सैक, सैक यू नो जूट बैग, जूट का थैला। तो छोटी मोटी आग हम गीला कंबल अथवा बोरी डालकर बुझा लेते हैं। स्मॉल फायर्स कैन बी पुट आउट और स्मोदर्ड विथ अ डैम्प ब्लैंकेट और सैक। छोटी मोटी आग हम गीला कंबल अथवा बोरी डालकर बुझा लेते हैं। दिस स्टॉप्स ऑक्सीजन रीचिंग द बर्निंग मटेरियल, और यह जलती सामग्री तक ऑक्सीजन नहीं पहुंचने देती। समटाइम्स कार्बन डाइऑक्साइड इज यूज्ड टू एक्सटिंग्विश और पुट आउट फायर, कभी कभी आग बुझाने हेतु कार्बन डाइऑक्साइड का भी इस्तेमाल किया जाता है। इट डज नॉट अलाउ ऑक्सीजन टू रीच द बर्निंग मटेरियल, वह जलती वस्तु तक ऑक्सीजन नहीं पहुंचने देती। इट डज नॉट अलाउ ऑक्सीजन टू रीच द बर्निंग मटेरियल। नेक्स्ट पैराग्राफ, द थर्ड वे ऑफ पुटिंग आउट फायर इज टू रिमूव द हीट, आग को बुझाने का जो तीसरा तरीका है वो क्या है, टू रिमूव द हीट यानी उसके हीट को, उसके ताप को घटा देना, कम कर देना। इफ द टेम्परेचर कैन बी ब्रॉट डाउन बिलो द फ्लैश पॉइंट, जो फ्लैश पॉइंट मीन्स बर्निंग पॉइंट, ज्वलन बिंदु, इफ द टेम्परेचर कैन बी ब्रॉट डाउन बिलो द फ्लैश पॉइंट, और यदि ताप को ज्वलन बिंदु से नीचे ले आए, द फ्यूल स्टॉप्स बर्निंग, तो ईंधन जलना थम जाता है, बंद हो जाता है। यू ब्लो ऑन अ बर्निंग मैचस्टिक और अ कैंडल टू पुट इट आउट, किसी भी जलते माचिस की तीली को या कैंडल को, मोमबत्ती को बुझाने के लिए आप क्या करते हैं, यू ब्लो मीन्स यू गिव एयर, ब्लो मीन्स टू गिव एयर, हम फूंक मारते हैं। इन डूइंग सो यू रिमूव द हॉट एयर अराउंड द फ्लेम, और ऐसा करने पर यू रिमूव द हॉट एयर, जो उस फ्लेम के आसपास की जो हॉट एयर है उसको हम रिमूव कर देते हैं, हटा देते हैं। ब्रिंगिंग डाउन इट्स टेम्परेचर, और उसके टेम्परेचर को नीचे ले आते हैं, बिलो द फ्लैश पॉइंट, वो जो बर्निंग पॉइंट है, ज्वलन बिंदु है, उसके हम उसका टेम्परेचर उससे नीचे ले आते हैं। एंड द कैंडल गोज आउट, और इस तरह से जो कैंडल है, मोमबत्ती है, वो बुझ जाती है। समटाइम्स वाटर इज स्प्रेड ऑन अ फायर, कभी कभी वाटर भी स्प्रिंकल किया जाता है, स्प्रेड दैट मीन्स स्प्रिंकल्ड, SPRINKLED। समटाइम्स वाटर इज स्प्रिंकल्ड ऑन फायर, कभी कभी फायर पर वाटर भी छिड़काव किया जाता है, पानी का भी। इट एब्जॉर्ब्स हीट, और ये हीट को एब्जॉर्ब कर लेता है, एब्जॉर्ब दैट मीन्स एडॉप्ट्स, ADOPTS, और मिक्सेस MIXES, समाहित कर लेना या सोख लेना।
It absorbs heat, heat means tap, from the burning fuel and lowers the temperature. तो जब कभी हम वाटर का छिड़काव करते हैं आग पर, तो इस प्रक्रिया में क्या होता है कि it absorbs heat from the burning fuel. जो burning fuel है, जलता ईंधन है, उस ईंधन का जो हीट है, वो हीट को ये पानी एब्जॉर्ब कर लेता है, समाहित कर लेता है, और लोअर्स द टेम्परेचर, और उस बर्निंग फ्यूल का जो टेम्परेचर है, तापमान है, वो कम हो जाता है. द ब्लैंकेट, ब्लैंकेट यू नो अ कवर और अ थिक रैपर, कंबल जिसे कहते हैं. द ब्लैंकेट ऑफ वाटर आल्सो कट्स ऑफ द सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन. और जो ब्लैंकेट ऑफ वाटर है वो भी ऑक्सीजन के सप्लाई को कट ऑफ कर देता है. एंड द फायर इज एक्सटिंग्विश्ड, और इस तरह से फायर पुट आउट हो जाती है, बुझ जाती है. नाउ नेक्स्ट पैराग्राफ. सम फायर्स कैनॉट बी पुट आउट विथ वाटर. कुछ प्रकार की आग पानी से नहीं बुझाई जा सकती. इफ वाटर इज स्प्रेड ऑन टू एन ऑयल फायर, और यदि तेल में लगी आग पर, ऑयल फायर पर पानी छिड़का जाएगा, द ऑयल विल फ्लोट, तो ऑयल फ्लोट करने लगेगा. फ्लोट दैट मीन्स कम अप ऑन द सरफेस, तैरने लगेगा. द ऑयल विल फ्लोट टू द टॉप ऑफ द वाटर सरफेस एंड कंटिन्यू टू बर्न. यदि तेल में लगी आग पर ऑयल फायर को पानी छिड़क कर बुझाया जाए, तो जो ऑयल है वो पानी की सतह पर आ जाएगा और जलता रहेगा. दिस कैन बी वेरी डेंजरस, और यह स्थिति बहुत ही डेंजरस हो सकती है, खतरनाक हो सकती है. बिकॉज, क्योंकि वाटर कैन फ्लो क्विकली, पानी तेजी से बहता है. कैरिंग द बर्निंग ऑयल, और वह अपने साथ जलता जो तेल है, बर्निंग ऑयल है, विथ इट वो अपने साथ ले जाएगा. एंड स्प्रेडिंग द फायर, और आग को फैला देगा, स्प्रेड कर देगा. वाटर शुड आल्सो नॉट बी यूज्ड ऑन फायर्स कॉज्ड बाय इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस. जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस हैं, अप्लायंसेस यू नो इक्विपमेंट, EQUIPMENTS, इक्विपमेंट्स उपकरण, जो बिजली से संबंधित उपकरण हैं, अप्लायंसेस हैं, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस, तो पानी का इस्तेमाल बिजली के उपकरणों से लगी आग पर भी नहीं किया जाना चाहिए. वाटर शुड आल्सो नॉट बी यूज्ड ऑन फायर्स कॉज्ड बाय इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस. क्यों? द पर्सन स्प्रेइंग वाटर माइट रिसीव एन इलेक्ट्रिक शॉक एंड बी किल्ड. क्योंकि जो व्यक्ति पानी छिड़क रहा है उसे बिजली का झटका लग सकता है, इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है, एंड बी किल्ड, और उसकी जान भी जा सकती है. अ कार्बन डाइऑक्साइड एक्सटिंग्विशर, जो कार्बन डाइऑक्साइड अग्निशमक होता है, इज द बेस्ट थिंग टू फाइट एन इलेक्ट्रिकल फायर. वो बिजली से लगी आग पर काबू पाने का सर्वोत्तम तरीका है. अ कार्बन डाइऑक्साइड एक्सटिंग्विशर इज द बेस्ट थिंग टू फाइट एन इलेक्ट्रिकल फायर. कार्बन डाइऑक्साइड अग्निशमक, फायर एक्सटिंग्विशर ही बिजली से लगी आग पर काबू पाने का सबसे अच्छा सर्वोत्तम तरीका है. नेक्स्ट पैराग्राफ. वी स्पेंड मिलियंस ऑफ रुपीस. वन मिलियन में कितना होता है, कितने लाख? 10 लाख. वन मिलियन इक्वल टू 10 लाख. तो इस तरह से लाखों, वी स्पेंड मिलियंस ऑफ रुपीस ईच ईयर इन फाइटिंग फायर्स. हम लोग हर वर्ष करोड़ों रुपए, लाखों रुपए, करोड़ों रुपए फायर फाइटिंग में खर्च कर देते हैं, अग्निशमन करने में खर्च कर देते हैं. एंड वी स्पेंड मोर ट्राइंग टू फाइंड न्यू वेज ऑफ प्रिवेंटिंग फायर्स फ्रॉम हैपनिंग एंड गेटिंग आउट ऑफ कंट्रोल. और हम इससे भी अधिक ज़्यादा धन खर्च कर देते हैं
and we spend more trying to find new ways of preventing, that means stopping beforehand, रोकना, और इससे भी ज्यादा धन हम पैसा रुपया धन खर्च कर देते हैं आग को रोकने के नए तरीके खोजने में. And we spend more trying to find new ways of preventing fires. आग को रोकने के तरीके खोजने में हम इससे कहीं ज्यादा रुपए पैसे खर्च कर देते हैं. And we spend more trying to find new ways of preventing fires from happening and getting out of control. On the whole, संक्षेप में, we have learned rather well to control fire and put it to good use in our everyday life. संक्षेप में, हमने आग को नियंत्रित करने का तरीका भली भांति सीख लिया है. On the whole, we have learnt rather well to control fire and put it to good use in our everyday life. और अपने जो everyday life में, दैनिक जीवन में उसका सही उपयोग, सदुपयोग करना भी जानते हैं. Long ago, बहुत समय पहले, there were no firemen. बहुत समय पहले, फायरमैन नहीं होते थे. फायरमैन, अग्निशमक. व्हेन फायर ब्रोक आउट, ब्रोक आउट मींस टुक प्लेस, जब आग लग जाती थी, जब भी कभी आग लगती थी, एवरीबॉडी बिकेम अ फायर फाइटर, तो हर व्यक्ति आग बुझाने में जुट जाता था. कैसे लोग आग बुझाते थे? पीपल फॉर्म्ड ह्यूमन चेन्स, लोग ह्यूमन चेन बना लेते थे, एक मानव श्रृंखला बना लेते थे. दे स्टिल डू इट इफ रिक्वायर्ड, और आज भी लोग ऐसा करते हैं यदि आवश्यकता हुई तो. एंड पास्ट बकेट्स ऑफ वाटर, तो जिस समय कोई फायरमैन नहीं होते थे उस समय लोग आग किस तरह से बुझाते थे, एक ह्यूमन चेन बना लेते थे, एक मानव श्रृंखला. और पास्ट बकेट्स ऑफ वाटर फ्रॉम अ वेल और अ पॉन्ड टू द ब्लेज, ब्लेज यू नो फ्लेम ऑफ फायर, आग की लपटें जहां पर होती थी, तो लोग एक ह्यूमन चेन बना करके बकेट्स ऑफ वाटर किसी वेल, कुआं या पॉन्ड से, तालाब से पानी की बाल्टियां भर भर कर आग तक एक ह्यूमन चेन बना करके ले जाते थे. नाउ देयर आर लॉज अबाउट बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन, अब तो मनुष्य ने निर्माण संबंधी ऐसे कानून बना लिए हैं विच इंश्योर, जो इंश्योर करते हैं, गारंटी करते हैं, निश्चित करते हैं दैट स्पेस इज लेफ्ट बिटवीन बिल्डिंग्स टू रिड्यूस द फायर रिस्क, जिनके अनुसार बिल्डिंग्स के बीच में, भवनों के बीच में कुछ स्पेस, कुछ दूरी छोड़ना आवश्यक है ताकि आग का खतरा कम हो जाए. एवरी न्यू बिल्डिंग, हर नए बिल्डिंग, भवन, स्पेशली विशेषकर अ पब्लिक प्लेस, सार्वजनिक स्थल, मस्ट इंश्योर ऑब्जर्वेंस, ऑब्जर्वेंस मीन्स फॉलोइंग, पालन करना, ऑफ फायर प्रिवेंशन नॉर्म्स, नॉर्म्स मीन्स रूल्स, नियम. तो एवरी न्यू बिल्डिंग स्पेशली अ पब्लिक प्लेस मस्ट इंश्योर ऑब्जर्वेंस ऑफ फायर प्रिवेंशन नॉर्म्स, हर नए बिल्डिंग, भवन, विशेषकर से सार्वजनिक स्थल में अग्निशमक नियमों का पालन करना अनिवार्य है. Every new building, especially a public place, must ensure observance of fire prevention norms. जो आग को रोकने के नियम हैं, उन नियमों का पालन करना. Every new building, प्रत्येक नए building, खासतौर से जो public place पे बने हुए हैं, उनको अवश्य इस बात की guarantee, इस बात को निश्चित करना चाहिए
कि वो फायर प्रिवेंशन नॉर्म्स का पालन करें। बैंड्स ऑफ फायर फाइटिंग वर्कर्स विथ स्पेशल इक्विपमेंट नोन एज फायर ब्रिगेड्स आर देयर टू पुट आउट फायर। आज के युग में आग बुझाने के लिए बैंड्स मीन्स ग्रुप्स ऑफ फायर फाइटिंग वर्कर्स, अग्निशमन कर्मचारी दस्ता विथ स्पेशल इक्विपमेंट के साथ, इक्विपमेंट दैट मीन्स थिंग्स नीडेड, अपने विशेष उपकरणों के साथ, नोन एज फायर ब्रिगेड्स, जिन्हें फायर ब्रिगेड के नाम से जाना जाता है, ब्रिगेड यू नो टीम, आग बुझाने वाली टीम फायर ब्रिगेड, आर देयर टू पुट आउट फायर्स। ये सब आग बुझाने के लिए, आग से जूझने के लिए तैयार होते हैं। फायर फाइटर्स आर हाईली ट्रेंड पीपल। आज के समय में जो फायर फाइटर्स होते हैं, अग्निशमन कर्मचारी होते हैं, वो बहुत ही वेल ट्रेंड होते हैं, हाईली ट्रेंड पीपल होते हैं, बहुत प्रशिक्षित व्यक्ति होते हैं। दे पजेस मेनी स्किल्स, उन्हें आग बुझाने की अनेक विधियां मालूम हैं। दे पजेस मेनी स्किल्स, दे कट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई, वे पहले तो बिजली की सप्लाई काट देते हैं, नॉक डाउन डेंजरस वॉल्स और खतरनाक दीवारों को गिरा देते हैं, स्प्रे वाटर एंड अदर मटेरियल्स टू ब्रिंग फायर अंडर कंट्रोल, और वाटर तथा अन्य चीज़ों का छिड़काव करके आग पर काबू पा लेते हैं। दे आर ऑल्सो ट्रेंड इन फर्स्ट एड। फर्स्ट एड मीन्स प्राइमरी केयर, प्राथमिक चिकित्सा। दे आर ऑल्सो ट्रेंड इन फर्स्ट एड, ये सभी फर्स्ट एड में भी, प्राइमरी केयर, प्राथमिक चिकित्सा में भी प्रशिक्षित होते हैं। सो दैट दे कैन हेल्प पीपल सफरिंग फ्रॉम बर्न्स और फ्रॉम द इफेक्ट्स ऑफ स्मोक, जिससे कि वे आग से जले हुए अथवा धुएं के प्रभाव से ग्रस्त लोगों की चिकित्सा कर सकें। नेक्स्ट एंड लास्ट पैराग्राफ, द डिस्कवरी ऑफ फायर एंड इट्स यूजेस हेल्प्ड अर्ली मैन टू कोप विथ नेचर बेटर एंड ग्रेजुअली अडॉप्ट अ सेटल्ड मोड ऑफ लाइफ। द डिस्कवरी ऑफ फायर, आग के आविष्कार, एंड इट्स यूजेस और उसके प्रयोग, हेल्प्ड अर्ली मैन, उसने अर्ली मैन की हेल्प किया, सहायता किया, आदि मानव की सहायता किया, टू कोप विथ नेचर बेटर एंड ग्रेजुअली अडॉप्ट अ सेटल्ड मोड ऑफ लाइफ। टू कोप विथ दैट मीन्स टू डील विथ अ डिफिकल्ट सिचुएशन, किसी कठिन परिस्थिति का सामना करना। तो इस तरह से आग के आविष्कार तथा उसके उपभोगों ने, यूजेस ने हेल्प्ड अर्ली मैन, आदि मानव को प्रकृति से लड़ने के लिए ताकत दिया, उसकी सहायता किया। हेल्प्ड अर्ली मैन टू कोप विथ नेचर बेटर एंड ग्रेजुअली मीन्स बाय एंड बाय, धीरे धीरे, अडॉप्ट अ सेटल्ड मोड ऑफ लाइफ, और धीरे धीरे एक स्थान पर बसकर रहने के जो तरीके थे उनको सीखने में भी आग ने मदद की। आग के आविष्कार तथा उसके अनेक उपभोगों ने, यूजेज ने अर्ली मैन को, आदिमानव को प्रकृति से लड़ने, टू कोप विथ नेचर बेटर, प्रकृति से लड़ने तथा एंड ग्रेजुअली अडॉप्ट अ सेटल्ड मोड ऑफ लाइफ, और धीरे धीरे एक स्थान पर सेटल्ड मोड ऑफ लाइफ, एस्टेब्लिश्ड लाइफ जीने के लिए एक स्थान पर रहकर अच्छे तरीके से जीने में, उसके सेटल्ड मोड ऑफ लाइफ को स्टार्ट करने में उसकी आग ने मदद की। फायर इज स्टिल वर्शिप्ड इन मेनी पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड। आज भी विश्व के अनेक स्थानों पर फायर की, आग की पूजा की जाती है। फायर इज इंडीड अ फ्रेंड, आग सचमुच एक फ्रेंड है, मित्र है। एज वी नो इट कैन बी डेंजरस एनिमी वंस इट गेट्स आउट ऑफ कंट्रोल।
पर जैसा कि हम जानते हैं कि इट कैन बी अ डेंजरस एनिमी, यह हमारे लिए एक खतरनाक शत्रु भी हो सकती है। वंस इट गेट्स आउट ऑफ कंट्रोल, यदि यह काबू से बाहर हो जाए, तो आग हमारा मित्र तभी तक है जब तक यह हमारे कंट्रोल में है। बट व्हेन इट गेट्स आउट ऑफ कंट्रोल इट मे बी अ डेंजरस एनिमी, यदि आग हमारे नियंत्रण से बाहर हो जाए तो यह हमारे लिए एक खतरनाक शत्रु की तरह काम कर सकती है। स्टूडेंट्स, नाउ टुडेज लेसन इज ओवर एंड आई होप यू वुड हैव बीन बेनिफिटेड। प्लीज सब्सक्राइब दिस चैनल एंड फॉलो माई ब्लॉग http://englishguru121.blogspot.com। थैंक यू।